हेलो दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ आपके सामने बेस 2। देखेंगे हमने बेस 1 में अब तक क्या सीख लिया था। अब हम सीखेंगे बेस 2 में जो हमारा शेष रह गया था। हेलो दोस्तों, अब आपके सामने हम समझाएंगे आपको पूर्णांक संख्याएं। पूर्णांक संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जैसे कि सरल रेखा होती है, सरल रेखा के बीचों बीच जीरो। इधर पॉजिटिव में होती हैं धन पूर्णांक संख्याएं, +3, +4, +5, ऐसी डॉट डॉट आगे को जितनी भी हैं। इधर को -1, -2, -3, -4, -5, इधर को डॉट डॉट अनंत तक माइनस में। यानी कि कहने का मतलब पूर्णांक संख्याएं वो कहलाई जाएंगी जो धन माइनस की ऋण पूर्णांक, यानी कि ऋण पूर्णांक संख्याएं, ऋण पूर्णांक संख्याएं तथा शून्य पूर्णांक संख्याएं और धन पूर्णांक संख्याएं, धन पूर्णांक संख्याएं, तीनों को मिलाने पर पूर्णांक संख्याएं प्राप्त होती हैं। यानी कि जो तीनों होंगी ये टोटल सारी कितनी हैं, पूर्णांक संख्याएं हैं। ये जो ऋण पूर्णांक संख्याएं हैं ये माइनस वाली हैं, और ये जीरो जो है, जीरो से लेकर जीरो के इधर को लेते हैं, ये है शून्य पूर्णांक संख्याएं। और ये पॉजिटिव वाली हैं जितनी भी हैं, प्लस वाली हैं, ये हैं धन पूर्णांक संख्याएं। इन्हें मिलाने पर प्राप्त होता है हमारे पास पूर्णांक संख्याएं। कोई पूछता है पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं? पूर्णांक संख्याएं माइनस और प्लस और जीरो सब लेकर पूर्णांक संख्याएं होती हैं। अब आगे समझते हैं अब अगला टॉपिक है हमारा परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जिन संख्याओं को हम P/Q के रूप में लिख सकते हैं। Q के रूप में लिख सकते हैं जैसे 2/3, 5/2। वो सॉरी, लगता है ये पहले हो गया था बेस 1 में। चलो कोई बात नहीं, जो हो गया हो गया। अब ये पीछे बता दिया, कोई बात नहीं, दोबारा रिपीट हो गया, कौन सा कुछ हुआ। अब देखेंगे, हम समझेंगे अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या मैंने पहले बता दिया। अपरिमेय संख्या में जैसे कि अंडर में संख्या होती है, अंडर में 3, अंडर 5, जो भाज्य संख्या होती है अंडर में, ये सब क्या कहलाई जाती हैं? अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या में एक क्वेश्चन मोस्ट है, पाई है एक। कई बार क्वेश्चन आता है पाई है एक। भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्या। तो बताइए इसमें से क्या होगा? इसमें से होगा अपरिमेय संख्या। पाई ना तो एक भाज्य है, ना अभाज्य है, ना परिमेय है, यह है अपरिमेय संख्या। अब हम थोड़ा कोणों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि समकोण। समकोण क्या होता है? समकोण वह त्रिभुज जिसका एक एंगल, ये एंगल 90 डिग्री का होता है, तो वो कहलाता है समकोण। वह त्रिभुज जिसका एक एंगल या एक कोण 90 डिग्री का होता है, वह क्या कहलाता है? समकोण। अब हम पढ़ेंगे न्यून कोण। इसमें डेफिनेशन लिख सकते हो, वह त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो, तो कैसा त्रिभुज कहलाया जाएगा? समकोण त्रिभुज कहलाता है। और हमसे पूछा है समकोण, तो हम ये ऐसे भी लिख सकते हैं अथवा करके, समकोण वह कोण जो 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है। अब अगला टॉपिक आ रहा है न्यून कोण। न्यून कोण वह कोण जो 90 डिग्री से छोटा होता है, छोटा
होता है। अब 90 डिग्री से जैसे 90 डिग्री में जितने भी छोटे आएंगे, जैसे कि 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, 60 डिग्री, 75 डिग्री और 80 डिग्री आदि। 90 डिग्री से छोटे ले लो, 89 ले लो, 88 ले लो। ठीक है। अगला आएगा, अब अगला है अधिक कोण। अधिक कोण, अधिक कोण में 90 डिग्री से अधिक, 90 डिग्री से अधिक कोण, अधिक कोण कहलाते हैं। 90 डिग्री से अधिक कोण कहलाते हैं। समझ गए? ओके। और एक बात ध्यान दवा दो यार, चैनल सब्सक्राइब कर लो। समझना है तो कुछ आगे बढ़ना है तो कुछ तो पाना पड़ेगा, कुछ खोना पड़ेगा। ये मत सोचो पैसे उसे मिलेंगे सर जी को, ऐसा कोई नहीं है। ये तो आपके लिए फ्री सेवा है। हम सोच रहे हैं हम कुछ पुण्य कमाए लें। चलो ठीक है, अधिक कोण पाते हैं। अधिक कोण जैसे क्या जाएगा, 90 डिग्री से अधिक 120 डिग्री, 135 डिग्री, 160 डिग्री आदि। ऐसी 90 से अधिक होना चाहिए, चाहे 100 डिग्री हो। ओके। अब हम पढ़ते हैं भुजाओं के आधार पर त्रिभुज का वर्गीकरण। कहने का मतलब त्रिभुज कैसे कैसे होते हैं भुजा के आकार में। जैसे कि समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज। देखो समबाहु त्रिभुज से नाम सी अकर आ रहा है। जैसे कि समबाहु, सम का मतलब समान, जिसकी तीनों भुजा समान हो। जिसकी यानी किसकी, त्रिभुज की, जिसकी तीनों भुजा समान हो, समान हो। कैसा त्रिभुज कहलाएगा, समबाहु त्रिभुज कहलाएगा। जैसे जैसे कैसे, देखो ऐसे, जैसे मान लो ये 4 सेंटीमीटर, ये भी 4 सेंटीमीटर, ये भी 4 सेंटीमीटर, तीनों 4 है तो तीनों 4 है तो कैसा हो गया त्रिभुज, ये कैसा हो गया, ये समबाहु त्रिभुज। कैसा त्रिभुज हो गया, समबाहु त्रिभुज। अब जैसे कि अगला आ रहा है विषम बाहु त्रिभुज, विषम बाहु त्रिभुज। अब विषम बाहु त्रिभुज में देखेंगे जिसकी, इसका विपरीत हो जाएगा, जिसकी तीनों भुजा अलग अलग हों। कहने का मतलब अलग अलग, बिल्कुल 3 4 5, 1 4 है तो 1 5, 1 6, 1 6 7 8 10 12 13 अलग अलग हों। जैसे जैसे मान लो ये त्रिभुज है, ये 3 है, ये 4 है, ये 6 है, तो ये अलग अलग भुजा है इनकी। ये 3 की है, ये 4 की है, किसकी, सेंटीमीटर की। तो ये कैसा त्रिभुज हो गया, विषम बाहु त्रिभुज। अगला त्रिभुज लेते हैं हम, क्या आगा, समद्विबाहु। जैसे समद्विबाहु त्रिभुज। अब देखो समद्विबाहु, सम का मतलब समान, द्वि का मतलब दो, दो समान भुजा वाला त्रिभुज क्या होएगा, समद्विबाहु त्रिभुज होगा। जिसकी दो भुजा समान हो, जिसकी दो भुजा समान हो। जैसे मान लो ये 4 सेंटीमीटर, ये 4 सेंटीमीटर और ये है बेस इसका 5 सेंटीमीटर। ये भी सीधे डाल सकते हो। तो ये दोनों समान है और ये 5 सेंटीमीटर। ये कैसा त्रिभुज हो गया, समद्विबाहु त्रिभुज। हमारे सिलेबस में ये 3 ही, बीटीसी फर्स्ट सेमेस्टर में तो ये 3 त्रिभुजों का वर्णीकरण है। आप ज़्यादा फालतू ज़्यादा दिमाग मत दो, बस तीनों को ध्यान रखो। अब देखो लास्ट टॉपिक और नेक्स्ट एंड लास्ट। जैसे कि विरत, विरत सबको पता है, गोला जो होता है एक विरत होता है। इसके केंद्र को मानकर प्रकार से जो हमने ये दूरी यहाँ से यहाँ तक खींची, ये गोला हो गया। ये क्या हो गई, ये हो गई त्रिज्या। इसे आर से शो करते हैं। और यहाँ से यहाँ तक भी ये बराबर होती है, ये भी आर है, यहाँ से यहाँ तक भी आर हो गई। ये क्या है, ये भी त्रिज्या हो गई। तो यहाँ से यहाँ तक आर, ये तो ये टोटल कितनी हो गई, आर प्लस आर बराबर 2r। ये हमारा 2r जो है यहाँ से और यहाँ तक का 2r हो गया। तो इसे बोलेंगे हम व्यास। क्या बोलेंगे, व्यास। ए बी जो हमारा क्या है, व्यास है। और ये बीच में ओ मान लो, ये AO और OB बराबर हैं किसके, त्रिज्या के। क्या है ये,
त्रिज्या है, ठीक है। त्रिज्या को आर से शो करते हैं, आर लिख दो चाहे त्रिज्या लिख दो। अब मान लो इसका पूरा चक्कर क्या है, इसकी ये पूरा चक्कर इसकी क्या है, परिधि। परिधि बराबर फार्मूला होता है 2 पाई आर। आर को त्रिज्या भी कह सकते हैं, 2 गुणा पाई का मान होता है 22/7 गुणा आर की जगह त्रिज्या भी रख सकते हैं। त्रिज्या देकर रखेगा सवाल में, वो जगह एक गोले की त्रिज्या इतनी है तो उसकी परिधि ज्ञात करो। त्रिज्या 5 सेंटीमीटर दे दी तो यहाँ 5 रख दो, 4 सेंटीमीटर दे 4 रख दो, जितनी भी देगा यहाँ पे सवाल में परिधि निकाल देंगे, उसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा अब टॉपिक समाप्त हुआ। और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ध्यान रखें। आज बेस खत्म, अब पढ़ाई शुरू होगी, टॉपिक वाइज आपको समझाया जाएगा। बीटीसी की सारी इतना बढ़िया पढ़ा देंगे कि आपको सारा उसमें से मिलेगा टॉपिक। ओके, थैंक यू, गुड बाय।